अस्सलाम वालेकुम फिराव देखो सही ये आज मक्के तो असा मदीने की तरफ वेंदे पे माशाल्लाह। ये देखो ये बांदर बैठे ने बांदर। ये देखो ये उत्ते बैठे देखो माशाल्लाह। ये नाले बाले को देखो खीर पिलेंदे पैन बांदर ये बैठे उत्ते चढ़े वधे लाइक शेयर ही करे। ये देखो ये गाड़ी के उत्ते ही चढ़े बैठे माशाअल्लाह। ये बैठे और भज गए ये बैठे घा खोना बैठे और भुख लगी पई है ये घा को लग्या पे। ये इन्हें बड़ा बैठे सरदार माशाअल्लाह। ये सारे देखो बिरादरी आ गई है। ये आ गया माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये सारे देखो बाल नाल हैं। ये देखो ये छोटे बाल हैं थे वो खीर पींदा पे। ये उत्ते चाहिए थे देखो ये इन्हें बड़ा बैठे ऊपर बैठे माशाअल्लाह। यो आवे यो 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 वे बड़ा सारे सरदार यो खड़े यो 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 चाचे नाल यारी कोई नहीं रहे चाचे को चावल में है पड़दा बस। अल्लाहु अकबर। ये बेटी ये बांदरी है। हाँ सही ये सास को कौन पहले आती है जगह अगू सास को मेरे ख्याल है 20 किलोमीटर होती 20-25 किलोमीटर। ये वादी है सही माशाअल्लाह। अंदर आंदी सही घोड़े देख यार को देख माशाअल्लाह। वो किने वेदे पे ये भेड़ी वेदे कई वाउदे प्या ये तो घाह को लगी पई है पता है। ये दे दे माशाअल्लाह। और सारे बचे हुए हैं। ठीक है भाई ओके अल्लाह हाफ़िज़। बाद बोल इंशाअल्लाह।